बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंजॉय इन्फो। इसके सबसे पहले बैक साइड ओपन कर लेते हैं, बैटरी उतारेंगे, ये केस उतारते हैं। हार्ड इसके अंदर 500 GB की लगी हुई है। और हार्ड उतार लिए, रैम भी उतार देते हैं, इसका कीबोर्ड उतारते हैं। कीबोर्ड का स्क्रू एक ये वाला है वाईफाई के साथ। लैपटॉप का कीबोर्ड अगर चेंज करना है वो भी इजीली है। ये छोटे छोटे जैक होते हैं, ये 7 के जैक हैं सारे, ठीक है ना। ये जैक आपने ओपन करने हैं। आपके पास इसके लिए जो स्क्रू ड्राइवर बिल्कुल छोटा स्ट्रेट पेचकस होना चाहिए। कीबोर्ड के छोटे छोटे लॉक हैं। ये डस्ट देखें इसके अंदर कितनी है। सारा साफ कर लेते हैं लैपटॉप को। अभी लैपटॉप को सारा ओपन करेंगे। अभी ये लैपटॉप को ओपन करना है। पहले मैंने इसका जो पावर का जैक है उसको साफ़ किया है। स्क्रू जिस तरह उतारेंगे वो साथ साथ अलग अलग करते जाएंगे, क्योंकि हर एक का पता हो कौन सा स्क्रू कहाँ से उतारा है। ये वाईफाई की केबल जो है इस साइड पे लगी हुई है, ये भी उतार लेते हैं। वाईफाई के साथ एक स्क्रू लगा है, ये भी इस साइड पे रख देंगे। जो सेम साइज़ के हैं वो एक साइड पे रखी जाएंगे। ये वाईफाई का स्क्रू है, ये भी अलग रख देंगे। वाईफाई भी उतार लिया। लैपटॉप के स्क्रू सारे हमने कर लिए हैं जी ओपन। और इसको अब फ्रंट कवर जो है इसका ये ओपन करेंगे। स्क्रू आप देख लेते हैं, कोई भी नहीं लगा हुआ। अभी ये नीचे भी छोटे स्क्रू लगे हुए हैं, ये वाले, ये भी उतारने हैं। अभी ये देखें जी लैपटॉप की हालत अंदर से, डस्ट बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे भी कोई कार्बन वगैरह गिरा है, जिसकी वजह से सारा जो है ना यहाँ पे आई हुई है, ये सारी फंगस है इस जगह पे। अभी इसको हम कर लेते हैं ब्रश की मदद से यहाँ से साफ़। अब
बोर्ड को भी बाहर निकालना है हमने। ये कवर जो है ये भी खोल लेते हैं हाथ का, ये साइड पे रखेंगे। ये बोर्ड अभी साइड पे रखते हैं, ये चीज़ साफ कर लेते हैं। लैपटॉप में डस्ट बहुत ज़्यादा है, और दूसरा ये कि लैपटॉप के अंदर या कोई लिक्विड गिरा जिसकी वजह से ये जो फंगस बनी हुई है, इसको अपने अब साफ़ कर लिया। इसको करेंगे पेट्रोल से साफ भी। ये पेट्रोल है मैंने रखा हुआ अपने पास, ठीक है। ये इसकी चार्जिंग पिन है, और ये इधर का यूएसबी कार्ड है। ये देखें यहाँ पे बोर्ड में फंगस है सारी, ठीक है। इसको हमने करना है पेट्रोल से साफ़। पेट्रोल और टिथ ब्रश की मदद से साफ़ कर लेना बोर्ड को अच्छी तरह। ये जो फंगस है इसको अच्छी तरह साफ़ करनी है। असल जो कार्बन है ना वो हमने साफ़ करना है। ये कार्बन सर आया हुआ है, ये जो इनके पॉइंट है सारे कार्बन आया हुआ है। ये बोर्ड की मेन चिप है। ये स्ट्रेट पेचकस है, उसकी मदद से मैं साफ़ कर रहा हूँ। सीमोस बैटरी सेल जो है ये भी उतार देते हैं। लैपटॉप हमारे कंप्लीट सर्विस हो गया है, और वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो आपको बर वक्त मिलता रहे। लैपटॉप का कीबोर्ड अगर चेंज करना है वो भी इजीली है। ये छोटे छोटे जैक होते हैं, ये 7 पे जैक हैं सारे, ठीक है ना। ये जैक आपने ओपन करने हैं। आपके पास इसके लिए जो स्क्रू ड्राइवर बिल्कुल छोटा स्ट्रेट पेचकस होना चाहिए, ठीक है ना, वो उससे आपने इजीली ओपन कर लेंगे। बताया बैक साइड पे यहाँ पे एक छोटा सा स्क्रू होगा कीबोर्ड ओपन करने के लिए। हार्ड ड्राइव चेंज करनी है या रैम आपने चेंज करनी है या इसकी आपने वाईफाई चेंज करना चाह रहे हैं या सर्विस करना चाह रहे हैं, तो आपको सारा इस वीडियो में पता लग गया। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।